हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। और फाइनली मैं आप लोग के सामने अब आ चुकी हूँ फिर से एक नया वीडियो लेके, जो कि फिर से एक फिट ट्यूबर का सजेस्टेड रिव्यू वीडियो है। और आज का हमारा प्रोडक्ट है, जैसे कि आप देख सकते हैं, अमृत धारा। और ये हर्बल अमृत धारा है। और ये वाला उन्होंने अपना वो जो आयुर्वेदिक प्रोडक्ट्स का जो 10 आयुर्वेदिक प्रोडक्ट्स यू मस्ट ट्राई वाला जो वीडियो था, उसके अंदर इन्होंने उसको सजेस्ट किया था। तो आप देख सकते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स, आपको देख के ही ऐसा लगेगा कि हाँ, क्या मिंटी मिंटी स्मेल है। देखो, इसके अंदर लिखा हुआ है कपूर और सत अजवाइन, सत पुदीना, लौंग का तेल, लोह भस्म, नीलगिरी का तेल। ये सब वही है जो थोड़ा पिपरमिंट का फ्लेवर जो अपन विक्स में जो फील करते हैं ना, वो वाला इसके अंदर फ्लेवर है। और इसका आप अगर मतलब मैंने खुद ने यूज़ करके देखा, एक ड्रॉप भी अगर आप लगाते हो ना, इतना ज़्यादा वो कपूर वाला वो सब फ्लेवर फ्रेग्रेंस आता है कि आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। और इसको मैं आपको पहले ही वार्निंग दे देती हूँ, वरना आपको मेरे को फिर से एक नया वीडियो बना के अपडेट देनी पड़ेगी कि प्लीज़ इसको ध्यान से और बहुत ही कम अमाउंट में लगाना, अदरवाइज़ आपको इतना ज़्यादा जलन फील होने वाला है ना, जिसकी कोई हद नहीं है। प्लीज़ इसको बहुत लिमिटेड अमाउंट में यूज़ करना। ये इतना ज़्यादा एक तो चीप है और उतना ही कम क्वांटिटी इसका लगता है। ये बहुत ज़्यादा महंगा, मुझे इसके रेट तो नहीं याद है, क्योंकि मैंने ये वाला चीज़ आयुर्वेदिक शॉप से मंगवाया था। और ये वाला मैंने ऑनलाइन ऑर्डर नहीं किया, अदरवाइज़ मैं ज़्यादातर उनके लिंक से ही मंगवा लेती हूँ, लेकिन ये डायरेक्ट मिल गया था तो मैंने मंगवा लिया था। ये तो बहुत इजीली अवेलेबल है और ये पहले सबके घरों में यही यूज़ होता था। ये तो आजकल हम लोग ये विक्स वेपोरब पे आ गए हैं। तो गाइज़ प्लीज़ डू गिव इट अ ट्राई। ये मेरे को अभी थोड़े दिनों पहले सर्दी जुकाम हुई थी, तब मैंने ट्राई करके देखा था। बहुत ही हल्का लगाने से बहुत ही अच्छा रिलीफ मिलता है। आप इसको नोज़, चेस्ट, सब जगह बहुत लगा के आराम से ट्राई कर सकते हैं। बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। थैंक यू सो मच गाइज़, हैव अ नाइस डे, डू गिव इट अ ट्राई।